Hello dear students, myself DM Sharma. I welcome you all in the fourth video of linear regression, the third lesson of statistics subject, standard 12th Gujarat board. Friends, if you still have not subscribed my channel, then what are you waiting for? Please subscribe it and press the bell icon button so that you can get the notifications of my next videos on the very first day. Friends, agar aapko video pasand aati hai to please use like kare और अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और अपना वैल्यूएबल कमेंट हमें दें ताकि हमें ऐसे ही मोटिवेशन मिलता रहे और हम आपके लिए और बेहतर वीडियो लेकर आ सकें। फ्रेंड्स, इन द लास्ट वीडियो वी हैव सॉल्व वन लॉन्ग 5 मार्क सम फ्रॉम एक्सरसाइज 3.1। Today also we are going to solve another long sum for 5 marks of exercise 3.1. So without wasting time, let's start. Now friends, in exercise 3.1, sum number 4, the following data gives the experience of machine operators and their performance ratings. So operators are given here 1 to 8, then their experience in years is given and the performance rating Y is given here. So calculate the regression line of the performance rating on experience. So friends, you can see here the regression line is performance ratings on the experience. So performance rating is given here in Y and it is on the experience. So Y on X is our regression line. And estimate the performance rating of an operator having 7 years of experience. यानी यहाँ पर हमें x की वैल्यू 7 दी है जो हम फाइनल कैप ऑफ y के इक्वेशन में रखेंगे तो हमें एस्टिमेटेड परफॉर्मेंस रेटिंग मिल जाएगा. सो एज पर आवर फर्स्ट स्टेप वी विल फाइंड सिग्मा x एंड सिग्मा y बिकॉज वी हैव टू फाइंड द वैल्यू ऑफ x बार एंड y बार. सो द वैल्यू ऑफ सिग्मा x विल बी 80 and the value of sigma y is 648. So we will find the value of x bar and the formula is sigma x upon n means 80 divided by 8 and our x bar will be 10 and here 648 upon 8, so our y bar will be 81. सो फ्रेंड्स, आप यहाँ देख सकते हैं कि हमारे एक्स बार और वाई बार दोनों इंटीजर्स में हैं, एक भी पॉइंट में नहीं आया है. सो वी कैन अप्लाई द फॉर्मूला ऑफ सिग्मा एक्स माइनस एक्स बार वाई माइनस वाई बार अपॉन सिग्मा एक्स माइनस एक्स बार होल स्क्वायर. बट फिर भी हमने पूरा कॉरिलेशन वो सिग्मा यू वी वाले फार्मूला से सॉल्व किया है तो यहाँ हम सिग्मा यू वी वाले फार्मूला से ही ये सम भी सॉल्व करेंगे. So as per the formula, you can see we need sigma n sigma uv means we are having n and for sigma uv we need u and v separately. Then we will multiply both of them and sigma u and sigma v we will directly get by making sum. Sigma u square we will get by making square of u and sigma u whole square we will get by making square of sigma u. And what is cy upon cx? That I had already explained in the video number 2. जब मैं formula explain कर रहा था उस वक्त मैंने ये बताया है और अभी जब हम practical sum solve करेंगे तब भी मैं आपको बताऊँगा. So friends, हमारी ज़रूरत के हिसाब से हमें 4 कॉलम तैयार करने हैं, u, v, u v का multiplication और u square. So let's start. तो u में हमारी correlation के time से जो method है हम उसी को follow करेंगे. x में से हम कोई भी नंबर माइनस कर सकते हैं बट वी विल टेक द लीस्ट नंबर एंड दैट इज 3 ओवर हियर सो दैट हमें कोई नंबर माइनस में ना मिले. सो आप इस पूरे x में से ये 3 माइनस करेंगे, जैसे 12 माइनस 3 विल बी 9, 5 माइनस 3 विल बी 2, 10 माइनस 3 विल बी 7, 3 माइनस 3 विल बी 0, 18 माइनस 3 विल बी 15, 4 माइनस 3 विल बी 1, 12 माइनस 3 विल बी 9 एंड 16 माइनस 3 विल बी 13. जब हम इसका टोटल करेंगे देन द सिग्मा यू वी विल हैव 56. नाउ वी के लिए द लीस्ट वैल्यू इज 68 ओवर हियर.
So from y I will subtract 68. So 83 minus 68 will be 15. 75 minus 68 will be 7. Then 80 minus 68 will be 12. 78 minus 68 will be 10. 89 minus 68 will be 21. Then 68 minus 68 will be 0. 88 minus 68 will be 20. And 87 minus 68 will be 90. And the sum of V means sigma V will be 104. Now we want the product of U and V. So 15 into 9. 15 9s are 135. Then 7 2s are 14. 12 7s are 84. 10 zeros are 0. 15 multiplied by 21 will be 315. 1 zeros are 0. 9 twos are 18 means 180. And 13 into 19 will be 247. And the sum of UV means sigma UV will be 975. Now U square. So U, we are having 9. The square of 9 is 81, then sum of, then square of 2 is 4, square of 7 is 49, square of 0 is 0, square of 15 is 225, square of 1 is 1, square of 9 is 81, and square of 13 is 169. So the sum of U square means sigma U square will be 610. So friends, आप यहाँ देख सकते हैं कि हमने u फाइंड करते हुए सिर्फ माइनस किया है, यहाँ पर हमारे पास कोई भी कॉमन डिवीज़न नहीं है, और y में भी हमने सिर्फ माइनस किया है, हमने यहाँ पर कोई कॉमन डिवीज़न नहीं है, तो हमने कुछ डिवाइड नहीं किया। तो अगर आप अपने b के फॉर्मूला में सीवाई सीएक्स मेंशन नहीं भी करते हैं तो भी आपके आंसर पर कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, लेकिन अगर आपने u फाइंड करते हुए यहाँ पर किसी नंबर से डिवाइड किया होगा तो आपको यहाँ पर cy cx मेंशन करना पड़ेगा। अब ये cy और cx क्या है? तो जिस वैल्यू से आपने x में डिवाइड किया होता है फ्रेंड्स, वो आपके लिए cx होता है, और जिस वैल्यू से आपने y में डिवाइड किया होता है वो आपके लिए cy होता है। तो यहाँ हमने किसी से भी डिवाइड नहीं किया है, तो फ्रेंड्स 1 से तो हम हर एक नंबर को डिवाइड करते ही हैं, तो हम हमारे सी एक्स को 1 ले लेते हैं। इन द सेम वे सी वाई को भी हम यहाँ पर 1 ले लेते हैं। अगर यहाँ पर कोई और वैल्यू होती, सपोज़ मैंने सब में 5 से डिवाइड किया होता तो मैं यहाँ पर 5 लेने वाला था। तो हमारे इस फॉर्मूला में हम सी वाई और सी एक्स की वो वैल्यू रख देते। ये ऐसा हम इसलिए करते हैं फ्रेंड्स क्योंकि रिग्रेशन वो सिर्फ प्लस माइनस से फ्री है। आप यहाँ पर कोई भी नंबर प्लस करो या माइनस करो तो आपको अपने फॉर्मूला में ये कुछ मेंशन करने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन रिग्रेशन वो मल्टीप्लाई और डिवीज़न से फ्री नहीं है, इसीलिए अगर आप कोई वैल्यू से डिवाइड करते हैं तो आपको अलग से उसे फॉर्मूला में मेंशन करना पड़ेगा। सो जो नेक्स्ट सम हम सॉल्व करेंगे उसमें हम ऐसा सम लेंगे जिसमें सीवाई और सी एक्स की अलग वैल्यू आती हो। और फ्रेंड्स मेरा आपको सजेशन है कि चाहे आप डिवाइड करो या ना करो, लेकिन रिग्रेशन के सम में जब भी आप यूवी का फॉर्मूला यूज़ करो आपको ये याद रहना चाहिए सी वाई अपॉन सी एक्स, इसकी आप हैबिट बना लो। अगर आप डिवाइड नहीं भी करते हो, जैसे हमारे इस सम में हमने डिवाइड नहीं किया है, फिर भी हम सी वाई अपॉन सी एक्स लिखेंगे, ये हमारी हैबिट होनी चाहिए। क्योंकि कई बार ऐसा होता है कि हमें कॉरिलेशन की इतनी आदत पड़ी होती है कि हम स्पीड में जब हम कैलकुलेशन कर रहे होते हैं तो हम भूल जाते हैं कि हमने सी एक्स और सी वाई एज ए डिवीज़न लिया है, और हम यहाँ पर मेंशन करना भूल जाते हैं और हमारा सम रॉन्ग हो जाता है। लेकिन अगर आपकी हैबिट ही रहेगी फॉर्मूला लिखने में तो आपको ये देखते ही याद आएगा। तो आप चाहे डिवाइड करो या ना करो, लेकिन जब भी आप बी वी यू यानी कि रिग्रेशन के अंदर जब भी आप यू वी वाला फॉर्मूला यूज़ करें तो आप सी वाई सी एक्स को मेंशन करने की आदत डालें। तो यहाँ पर हमारे एन की वैल्यू है फ्रेंड्स 8, सिग्मा यू वी वी आर हैविंग 975 माइनस द वैल्यू ऑफ सिग्मा यू इज 56, द वैल्यू ऑफ सिग्मा वी इज 104 डिवाइडेड बाय एन 8, सिग्मा यू स्क्वायर वी आर हैविंग
10 माइनस सिग्मा यू वी आर हैविंग 56 होल स्क्वायर मल्टीप्लाइड बाय, आप देख सकते हैं कि यहाँ हमने सी वाई यानी वाई में हमने 1 से डिवाइड किया है तो हमारा सी वाई 1 है और सी एक्स भी हमारा 1 है. सो वी विल राइट हियर 1/1. अब ये दोनों यहीं पर कैंसिल हो जाते हैं, आगे इन्हें कैरी करने की कोई ज़रूरत नहीं है. सो फ्रेंड्स नाउ 8 मल्टीप्लाइड बाय 975 विल बी 7800 माइनस 56 मल्टीप्लाइड बाय 104 विल बी 5824 डिवाइडेड बाय 8 मल्टीप्लाइड बाय 610 एंड दैट विल बी 4880 माइनस स्क्वायर ऑफ 56 विल बी 3136. सो 7800 माइनस 5824 विल बी 1976 डिवाइडेड बाय 4880 माइनस 3136 एंड दैट विल बी 1744 एंड 1976 डिवाइडेड बाय 1744 विल बी 1.13. सो द वैल्यू ऑफ बी इज 1.13. सो आवर थर्ड स्टेप एंड दैट इज वाई बार माइनस बी एक्स बार. सो फ्रेंड्स एज यू नो द वैल्यू ऑफ वाई बार वी हैव फाउंड इन द फर्स्ट स्टेप वॉज 81. नाउ द वैल्यू ऑफ बी इज 1.13 एंड द वैल्यू ऑफ एक्स बार वॉज 10. सो 81 माइनस 1.13 मल्टीप्लाइड बाई 10 विल बी 11.3. सो द फाइनल वैल्यू ऑफ ए इज 69.7. फ्रेंड्स आपको यहाँ ये याद रखना है, कई स्टूडेंट्स यहाँ मिस्टेक करते हैं, वो पहले 81 माइनस 1.13 करके फिर 10 से मल्टीप्लाई करते हैं, ये बिल्कुल गलत है. फर्स्ट ऑफ ऑल आपको इन दोनों का मल्टीप्लाई करना है क्योंकि पहले ब्रैकेट सॉल्व होता है, इन दोनों का मल्टीप्लाई करने के बाद ही आप 81 में से माइनस कर सकते हैं. नाउ द स्टेप नंबर 4 रिग्रेशन लाइन y ऑन x एंड द रिग्रेशन लाइन इज कैप ऑफ y इज इक्वल टू a प्लस बी एक्स. तो ए की वैल्यू अब जस्ट वी हैव फाउंड 69.7 प्लस बी की वैल्यू हमने फाइंड की थी 1.13 और उसके साथ में हम एक्स लिख देंगे. तो आप देख सकते हैं ये हमारी रिग्रेशन लाइन बन चुकी है. आप देख सकते हैं इन द क्वेश्चन इट इज़ गिवन एस्टिमेट द परफॉर्मेंस रेटिंग ऑफ एन ऑपरेटर हैविंग 7 ईयर्स ऑफ एक्सपीरियंस. यानी एक्स की वैल्यू आपको 7 दी हुई है तो आपको उसका एस्टिमेटेड परफॉर्मेंस रेटिंग फाइंड करना है. सो फॉर दैट वी विल पुट द वैल्यू ऑफ एक्स मीन्स 7 एट द प्लेस ऑफ एक्स इन द रिग्रेशन लाइन. तो उसके लिए 69.7 प्लस 1.13 एक्स की प्लेस पे हम रखेंगे 7. देयरफॉर 69.7 यहाँ पर भी पहले हम मल्टीप्लाई करेंगे फ्रेंड्स एंड द मल्टीप्लाई विल बी 7.91 और जब हम इन दोनों को ऐड करेंगे इट विल बी 77.61. हमने देखा कि यूनिट में यहाँ पर हमें कुछ दिया नहीं है इसलिए यही हमारा फाइनल आंसर ख़त्म हो जाता है. सो फ्रेंड्स वी स्टॉप हियर टुडे. आई होप यू ऑल हैव अंडरस्टूड द मेथड ऑफ द सम्स. अगर आपको वीडियो पसंद आई है तो प्लीज़ उसे लाइक करें, अपने फ्रेंड्स में शेयर करें और अपना वैल्यूएबल कमेंट समय दें ताकि हम अपने आप में और इम्प्रूवमेंट ला सकें और आपके लिए और ईजी वे में वीडियो बना सकें. सो फ्रेंड्स इन द नेक्स्ट वीडियो वी विल सॉल्व सम मोर टिपिकल लॉन्ग सम्स फॉर 5 मार्क्स. सो टिल देन कीप स्टडी एंड स्टे एट होम. गुड बाय.